নমস্কার দর্শক বন্ধু, মু সন্তোষ। আপনার আমার ইউট্যুব চ্যানেল স্টডিও স্বাগত করছি। আজির বিষয়বস্তু রয়েছে যে দশম শ্রেণীর ভৌতিক বিজ্ঞান দ্বিতীয় অধ্যায় অম্ল, ক্ষার ও লবণ বিষয়। এই হচ্ছে ভাগ, দ্বিতীয় ভাগ। প্রথম ভাগটি আমার লা অম্ল ক্ষার ভৌতিক ধর্ম বিষয়ে। তো এই দ্বিতীয় ভাগে আমি ডিসকশন করা বা আলোচনা করা অম্ল ও ক্ষার রাসায়নিক ধর্ম বা পার্থক্য এবং বিভিন্ন প্রকার প্রতিক্রিয়া গুলিক রাসায়নিক ধর্মরে অম্ল কাহা সহ প্রতিক্রিয়া করে কম সৃষ্টি করুচি আর ক্ষার কাহা সহ প্রতিক্রিয়া করে কম সব সৃষ্টি করুচি। এসব গলা অম্ল ক্ষার মধ্যে থাকা রাসায়নিক প্রতিক্রিয়া বা রাসায়নিক পার্থক্য আমি সেই বিষয়ে ডিসকশন করব। তো চলন্তু আজির বিষয়বস্তু আরম্ভ করা পূর্ব, যদি আপনার আমার চ্যানেলটি প্রথম করে দেখুম তবে লাইক, শেয়ার ও সবসক্রাইব নিশ্চিত করতু আিডিওটি প্রথম শেষ পর্যন্ত দেখ। চলন্তু আজ হচ্ছে ভৌতিক বিজ্ঞান অম্ল ক্ষার আবরণ দ্বিতীয় অধ্যায়ের ভাগ দুই। এই দ্বিতীয় ভাগের আমি আজ আলোচনা করা অম্ল ক্ষার রাসায়নিক প্রকৃতি বিষয়ে। তো গোটাপটা আমি সেই লিখি দেওয়া ଅଛି ଗୋଟେ ଲେଖିଥିଲି ଅମ୍ଳ, ଅନ୍ୟ ପଟେ ହେଲା କ୍ଷାର। ଅମ୍ଳ ଓ କ୍ଷାର ମଝିରେ ଲେଖିଛି ଆଜ୍ଞା ରାସାୟନିକ ଧର୍ମ ବା ରାସାୟନିକ ପ୍ରକୃତି। ତେଣୁ ଅମ୍ଳ ଓ କ୍ଷାର ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ରାସାୟନିକ ପ୍ରକୃତିଗତ ପାର୍ଥକ୍ୟକୁ ଆମେ କିପରି ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମେ ଅମ୍ଳ ଓ କ୍ଷାର ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ପାର୍ଥକ୍ୟଟା ଅତି ସହଜରେ ଜାଣିପାରିବା। ଆମେ କେବଳ ଅମ୍ଳର ପଢ଼ିବା, ତାପରେ କେବଳ କ୍ଷାରର ପଢ଼ିବା, ତ ସେଇଟା ଟିକେ ଯଦି ବୁଝିବା ପାଇଁ ସହଜ ନ ହୁଏ, ଆମେ ଏମିତି ପାର୍ଥକ୍ୟ ଦର୍ଶନ ମାଧ୍ୟମରେ ବୁଝେଇଦେଲେ ତା ଅତି ସହଜରେ ଆମେ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା। ପ୍ରଥମେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକ ଅମ୍ଳ କାହା ସହିତ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କ'ଣ କରିଥାଏ ଆଉ କ୍ଷାର ଗୁଡ଼ିକ କିପରି କାହା ସହିତ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିଥାଏ। ତ ଏହି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକ ଭିତରେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ପଢ଼ିବା ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଦ୍ୱିତୀୟଟି ହେଲା ଧାତବ କାର୍ବୋନେଟ୍ ବା ଧାତବ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ କାର୍ବୋନେଟ୍ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ତୃତୀୟଟି ଅଛି ଧାତବ ଅକ୍ସାଇଡ୍ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଏବଂ ଅମ୍ଳର କ୍ଷାର ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଏବଂ କ୍ଷାରର ଅମ୍ଳ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ତ ଏଇଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ଚାରୋଟି ସାଧାରଣତଃ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ଏ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ତ ପ୍ରଥମେ ଅଛି ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା ହେଡିଂ ରହିଲା ଆଜ୍ଞା ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ସାଧାରଣତଃ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ଅମ୍ଳ ଗୁଡ଼ିକ ସାଧାରଣତଃ ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରି କ'ଣ ସୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି ନା, ଅମ୍ଳ ଗୁଡ଼ିକ ଯେତେବେଳେ ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିବେ ସାଧାରଣତଃ ଲବଣ ଆଉ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ସୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଯଦି ସେଇ ଗୋଟାକ ଆମେ କ୍ଷାରରେ ଦେଖିବା, କ୍ଷାରରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଅମ୍ଳ କ୍ଷାର ଗୁଡ଼ିକ ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରି ସେଇ ଲବଣ ଆଉ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ସୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏମାନଙ୍କର କ୍ୱଚିତ କ୍ଷେତ୍ରରେ ହୋଇଥାଏ, ବାକି ତକ ସାଧାରଣତଃ ହୋଇନଥାଏ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। କାରଣ ଅଧିକାଂଶ କ୍ଷାର ଗୁଡ଼ିକ ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରନ୍ତି ନାହିଁ, କେବଳ କିଛିଟା କ୍ଷାର ଅଛନ୍ତି ଯାହାକି ଧାତୁମାନଙ୍କ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିପାରିବ। ତ ସେଇ ଭିତରେ ଆମେ ପ୍ରଥମ ପଏଣ୍ଟ ପଢ଼ିବା ଯେ ଅମ୍ଳର ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଏବଂ କ୍ଷାରର ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ତ ଅମ୍ଳ ଧାତୁ ସହ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରି କ'ଣ ସୃଷ୍ଟି କଲା ନା ଲବଣ ଆଉ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍, ତ ତାକୁ ଆମେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ମାଧ୍ୟମରେ ଲେଖିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଲେଖିଦେଲେ କ'ଣ
ना अम्ल धातु सह प्रतिक्रिया करी लवण ओ हाइड्रोजन गैस सृष्टि करे क्षार धातु सह प्रतिक्रिया करी लवण ओ हाइड्रोजन गैस सृष्टि ये थला रासायनिक धर्म अम्ल रासायनिक धर्म धातु सह के प्रतिक्रिया करे क्षारटा धातु सह करी प्रतिक्रिया जदि आमे एटा खाली कहि देला हो माने आमे को परीक्षण को प्रमाण भी देखाय को पड़िबो ला उदाहरण द्वारा दर्शेबा के पड़िबो तो अम्ल क्षार मिश्रे कोन सृष्टि होला सॉरी अम्ल आ धातु मिश्रा पर कौन सृष्टि होला क्षार धातु मिश्रा पर कौन सृष्टि होला तो देखो तो आम एक उदाहरण बर्तमान दर्शेबा तो उदाहरण आम कौन दर्शेबा ना जेकोसी गोटे अम्ल ना आकोसी गोटे धातु नाम तो आम अम्ल गुड़ साधारण मन रखे जार एच प्लस आयन अच्छी सी है अम्ल जार फास्ट गोटे एच लगे तेणु एच को लगे गोटे ना है एच सी एल एच टू एस ओफ एच एन ओ थ्री ये सब नाम गुड़ा गोटे गोटे अम्ल नाम से भाई क्षार कहले साधारण आम कौन बुझा ना जार लास्ट शेष में ओएच माइनस एन आस ओएच लगे एन एच सी एच एच ये सब गुड़ाक है गोटे गोटे क्षार तो से अम्ल उदाहरण मध्यम दर्शाई अम्ल गोटे उदाहरण है जे हाइड्रोक्लोरिक एसिड गोटे धातु है कि से नहीं जा मैग्नीशियम सहित प्रतिक्रिया कर कौन सृष्टि कै एच सी एल प्लस एम जि देखो आज्ञा कौन लिखिली एच सी एल प्लस एम जि एच सी एल है गोटे अम्ल ये गोटे धातु तो अम्ल धातु सह प्रतिक्रिया कर तो अम्ल ये धातु सह प्रतिक्रिया कले कौन सृष्टि होना आप पूर्व विषय पढ़ी थे विभिन्न प्रकार रासायनिक प्रतिक्रिया तार समीकरण में विभिन्न प्रकार प्रतिक्रिया पढ़ी थे ये गोटे जौगिक ये गोटे मौलिक तो गोटे जौगिक मौलिक मध्य कौ प्रतिक्रिया घटी था साधारण आमर विस्थापन प्रतिक्रिया घटी था तो ये विस्थापन प्रतिक्रिया देखो ये एन जीटा ये जौगिक मौलिक को विस्थापित करतीक्रियाशील थी तो हाइड्रोजेन मैग्नीशियम भाई मैग्नीशियम अधिक प्रतिक्रियाशील तेनाली कहे ना एच सी एल रु हाइड्रोजेन टा को विस्थापित कर एम जि सी एल टू प्लस एच तो यही गैस सृष्टि देखो कौन होगा एच सी एल टा मैग्नीशियम सहित प्रतिक्रिया कला एम जि सी एल टू होगा प्लस एच टू हो तो एच टू टा जो है हाइड्रोजेन गैस एच टू ये गोटे हाइड्रोजेन गैस तेरे ये हाइड्रोजेन गैस यहाँ लवण ये हाइड्रोजेन गैस ये गोटे अम्ल ये गोटे तो ये भाई आम सबकि उदाहरण मध्यम दर्शे तो ये कौन गोटे अम्लटा गोटे धातु सह प्रतिक्रिया कौन सृष्टि कला ना ये मैग्नीशियम क्लोराइड लवण ये गोटे हाइड्रोजेन गैस यू आप प्रतिक्रिया मध्यम लिखिपारे कि केवल रासायनिक समीकरण टीका दे दीजिए प्रतिक्रिया मध्यम लिखिपारे से पटर गोटे उदाहरण दूसरे क्षार तो क्षार भितर गोटे उदाहरण है क्षार हो गए एन ए बुझे गोटे क्षार है एन एच जेहत ओएच लगे जानवी से गोटे क्षार धातु गोटे नवा जेड एन जिंक तो गोटे धातु तो ये गोटे क्षार गोटे धातु सह प्रतिक्रिया कले कौन सृष्टि हो देखु एन ए टू NaOH गोटे क्षार जेड एन गोटे धातु एन ए टू जेड एन ओ टू यहाँ गोटे लवण यहाँ गोटे हाइड्रोजेन गैस ये गोटे तेल चिन्ह मारे तेज गैस गैसटा बाहर बाहर जाए तो ये मुझे दर्शे पारि ये भाव में
তো এটা মধ্যে ওটা ক্ষার ক্ষারটা ওটা ধাতু সহ প্রতিক্রিয়া করি কোন সৃষ্টি করলা না লবণ ও হাইড্রোজেন গ্যাস সৃষ্টি করলা তো এইটা ইয়ার উদাহরণ এটা এত দেখাইবে এরকম দেখতে পারিবে এটা কোন ক্ষার হবে তো এই পরিভাবে আমি একটু কোন উপনীত হলে সিদ্ধান্ত দেই যে কোনসে অম্ল ধাতু সহ প্রতিক্রিয়া করলে হাইড্রোজেন গ্যাস সৃষ্টি করিতে ও যে কোন ক্ষার ধাতু সহ প্রতিক্রিয়া করা পরে হাইড্রোজেন গ্যাস সৃষ্টি করিতে কিন্তু এটা কি ব্যতিক্রম ঘটেছি কোন সব ক্ষেত্রে এটা ঘটে নথে এটা প্রথম ধাতু সহ প্রতিক্রিয়া দ্বিতীয়টি আছে ধাতব কার্বনেট বা ধাতব হাইড্রোজেন কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া তো ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া আমি ফার্স্ট দেখিবা দ্বিতীয় আসব ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া তো ধাতব কার্বনেট সহ কিপরি প্রতিক্রিয়া হচ্ছে দেখুন তো কোন কিছু অম্ল ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া করি লবণ জল ও অঙ্গারকাম্ল সৃষ্টি করে কিন্তু সেই ক্ষেত্রে দেখিবে ক্ষার ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া করে নাহি সাধারণত অম্ল গুড়িক ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া কলা বেলে ক্ষার গুড়িক ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়া করন্তি নাহি তো এটি যে আইল ধাতব কার্বনেট সহ প্রতিক্রিয়াটি ঘটিছে তাকে আমি উদাহরণ দ্বারা কিপরি দর্শাইবা তো এটা দেখে দিন উদাহরণটি কোণ আছে এটি আমি উদাহরণ দর্শাইবা হলে আমি যে কোন গোটে উদাহরণ নবা কাহার উদাহরণ নবা না গোটে অম্লর উদাহরণ নবা যা বি হো টেস লাগি গোটে উদাহরণ নবা আ গোটে হল ধাতব কার্বনেটর গোটে উদাহরণ নবা তো এটি আমি গোটে অম্ল হিসাবে আমি কাহু নেইপারিবা না এইচ টু এস ও ফোর নেইপার নহলে এস সি এল নেইপারিবা আপনার ইচ্ছা তো এস সি এল যদি নবা তাহলে এস সি এল প্লাস গোটে ধাতব কার্বনেট ধাতু কার্বনেট সহ লাগি গোটে ধাতব কার্বনেট নবা মানে ক্যালসিয়াম কার্বনেট সিএসিউ থ্রি ক্যালসিয়াম কার্বনেট সিএসিউ থ্রি তো তা সহ প্রতিক্রিয়া কলা পরে কোণ কোণ বাহুছি তো দেখুন এ বি গোটে যৌগিক এ বি গোটে যৌগিক দুইটা কো যৌগিক মধ্যে প্রতিক্রিয়া ঘটিলে আমরা পুনি প্রথম ইয়ে দেখিবা যদি দ্বৈত বিস্থাপনের উদাহরণ দ্বৈত বিস্থাপনের স্থান পরিবর্তন হয়েছে তো স্থান পরিবর্তন এই কোন কোন সৃষ্টি করছে দেখুন ক্যালসিয়ামটা হাইড্রোজেনটা আসিব সিএ সিএল টু প্লাস এইচ টু ও প্লাস সিও টু কোন কোন বাহুছে এটি বাহারা ক্যালসিয়াম কার্বনেটটা হাইড্রোক্লোরিক অ্যাসিড সহ প্রতিক্রিয়া করেছি তো এই প্রতিক্রিয়ায় কোন কোন বাহিছি না যেতবে ক্যালসিয়ামটা হাইড্রোজেন ঠার অধিক প্রতিক্রিয়াশীল তো সি তার যা আসলে আমরা ক্যালসিয়ামটা ক্লোরিন সহ প্রতিক্রিয়া করে ক্যালসিয়াম ক্লোরাইড প্রস্তুত কলা CaCl2 এবং এইটা আসলে কার সাথে প্রতিক্রিয়া করলো না CO3 সহিত তো CO3 সহিত কলা বলে এইটা গটে অক্সিজেন সহ মানে গটে H2 প্রস্তুত কলা আর বলিলা CO2 তো CL আউট অঙ্গারক তেমন কাহা সাথে ক্রিয়া এই হলো একটা অম্ল এই হলো একটা ধাতব কার্বনেট এটা লবণ জল এটা হলো অঙ্গারক তো এই ক্রিয়া করে
जो गोटे अम्लटी धातव कार्बोनेट सह प्रतिक्रिया कला परे लवण जल आउ अंगारकंद मिलता है। तो एटा थला धातव कार्बोनेट सह प्रतिक्रिया से परे खार धातव कार्बोनेट सह कोनो प्रतिक्रिया करे ना। तो ये थला दुईटी प्रतिक्रिया। तो एको लिभे के मु अन्य दुईटी प्रतिक्रिया विषय रे आलोचना करबा। धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह प्रतिक्रिया। तो देखो आम लिखा अम्ल क्षार तृतीय पॉइंट धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह प्रतिक्रिया। तो अम्ल क्षार मध्य धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह किप प्रतिक्रिया कै साधारण अम्ल धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह प्रतिक्रिया कर लवण जल आउ अंगारकाम सृष्टि कै कि क्षार गोटे धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह कौन प्रतिक्रिया करे ना। तो ये धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह अम्ल प्रतिक्रिया को जब आम दर्शेबा तो कौन सृष्टि करे ना गोटे थिला लवण जल अंगारकाम तीनोटी गैस सृष्टि करे तीनोटी उत्पाद सृष्टि करे। ताकि जब आम उदाहरण माध्यम से दर्शेबा तो अम्ल प्लस धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट लवण जल अंगारकाम ताकि उदाहरण दर्शेबा तो से गोटे अम्ल दरकार गोटे धातु हाइड्रोजेन कार्बोनेट दरकार। तो गोटे अम्ल हिसाब से मुझे H2SO4 हाइड्रोजेन सल्फेट। तो गोटे अम्ल गोटे क्षार है सरी गोटे धातु हाइड्रोजेन कार्बोनेट है NaHCO3 सोडियम हाइड्रोजेन कार्बोनेट। तो ये दुटा उपादान को लेकिन मुझे प्रतिक्रिया कराई कौन कौन बाहर। तो ये गोटे जौविक ये भी गोटे जौविक। तो जौविक द्वैत मध्य आयन विनिमय गोटे द्वैत विस्थापन प्रतिक्रिया घटे उत्पाद गुड़ बाहर। तो ये धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह अम्ल प्रतिक्रिया। तो से अन्य उदाहरण दर्शे पार्टी गोटे अम्ल गोटे धातव हाइड्रोजन कार्बोनेट सह किंतु से पटा जब क्षार देह देखा कि क्षार कौन प्रतिक्रिया कर सहित धातव हाइड्रोजेन कार्बोनेट सह कौन प्रतिक्रिया करे ना। तो ये थी थर्ड पॉइंट। तो फोर्थ पॉइंट अच्छी धातवटे सरी अम्लटे धातव अक्साइड सह किप प्रतिक्रिया करे। तो धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया क्षार धातव अक्साइड सह किप प्रतिक्रिया। तो चतुर्थ पॉइंट अच्छी धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया। तो साधारणतः अम्लटी धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कला बेले कौन कौन सृष्टि करे ना लवण आ जल सृष्टि करे। किंतु सही समय रे क्षारटी धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया न करी अधातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया करी से लवण आ जल सृष्टि करे। एटी हेडिंग दे छि धातव अक्साइड सह किंतु एपटे क्षारटी का सहित प्रतिक्रिया करी छि ना अधातव अक्साइड सह। तो अम्लटी धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कला बेले लवण आ जल सृष्टि करू छि किंतु से समय क्षारटे अधातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कर लवण जल सृष्टि कर। तो दुईटा मध्यटा था पार्थक्य। तो ताको उदाहरण द्वारा आम किप दर्शेबा साधारणतः अम्लटे जिते बड़े धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया करते लवण जल सृष्टि से समय क्षारटे अधातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कला बेले सी लवण जल सृष्टि कर। तो दुईटा पे उदाहरण गोटे ना तो अम्ल पे गोटे उदाहरण HCl गोटे धातव अक्साइड है MgO मैग्नीशियम अक्साइड ये गोटे हाइड्रोक्लोरिक एसिड गोटे मैग्नीशियम अक्साइड दुईटा कर प्रतिक्रिया बाहर गोटे लवण जेहे दुटा कथ जैविक तो MgCl2 आ गए H2O क्षार गोटे उदाहरण CaOH रो होल टू कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जोटा को आम कही समित चून से गोटे अधातव अक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड सह प्रतिक्रिया करुच्छे।
तो कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर बा जल तो कैल्शियम जब कार्बन डाइऑक्साइड सब प्रतिक्रिया कला गोटे अधातव अक्साइड तेणु कार्बन टाइम अधातु तेनाली अधातु को नहीं अक्साइड सृष्टि अधातव अक्साइड तो ये अधातव अक्साइड सब प्रतिक्रिया कर कौन सृष्टि कला गोटे लवण गोटे जल सृष्टि कला तो एथर आम सिद्धांत ये उपनीत हेले धातु सरी अम्लटी धातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कर लवण जल सृष्टि करे कि क्षार अधातव अक्साइड सह प्रतिक्रिया कर लवण जल सृष्टि करे तो ये चार नंबर पॉइंट तो शेष पॉइंट ये अच्छी अम्ल और क्षार उभय उभय सहित प्रतिक्रिया अम्ल क्षार सह प्रतिक्रिया क्षार अम्ल सह प्रतिक्रिया तो देखो ये शेष प्रतिक्रिया अम्ल और क्षार उभय उभय सहित किप प्रतिक्रिया कर ये अम्लटी क्षार सह प्रतिक्रिया कला बेले क्षारटी अम्ल सह प्रतिक्रिया तो अम्लटी जो क्षार सह प्रतिक्रिया करते लवण और जल सृष्टि हो आउ क्षारटी अम्ल सह प्रतिक्रिया कला बेले लवण और जल सृष्टि तेणु उभय उभय सह प्रतिक्रिया कला बेले कौन उत्पाद गोटे ही उत्पाद गोटे लवण अनेक जल तेणु लवण और जल ही सृष्टि होती एक उदाहरण मत दर्शे करवा उदाहरण हूँ गोटे अम्ल उदाहरण गोटे हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल आम कहे गोटे क्षार उदाहरण होगा एन ए सोडियम हाइड्रोक्साइड उभय जो परस्पर सहित प्रतिक्रिया कर सेतेबेले कौन सृष्टि हे ना गोटे लवण गोटे जल जेहेतु दुईटाक जौगिक दुईटाक जौगिक मध्य आयन विनिमय घटी दैत्य विस्थापन प्रतिक्रिया ही संपादन हम तो सोडियम सोडियम हाइड्रोजन अपेक्षा अधिक प्रतिक्रियाशील सोडियम हाइड्रोजन जैक आस कौन हुए ना हाइड्रोजन टा सोडियम जैक पल उभय उभय मध्य आयन विनिमय घटापर कौन कौन सृष्टि करेंगे ना एन एटा सी एल सहित प्रतिक्रिया कर एन एस सी एल होच टा ओ एच सहित प्रतिक्रिया करा लवण आउ जल बा रासायनिक प्रतिक्रिया अम्ल क्षार सहित प्रतिक्रिय बाहर लवण आउ गोटे जल से गोटे क्षार अम्ल सह प्रतिक्रिया कला बेले भी सी सी लवण आ जल सृष्टि कर क्षार हिसाब से मुझे नहींपाली एन एच गोटे तो अम्ल हिसाब से एस सी एल नहीं उभय उभय आयन विनिमय घटना घटिक से एन एस एल आच टू प्रतिक्रिया उत्पाद बाहर तेनाली स्थान उपनीत हेले अम्ल कि क्षार उभय उभय सहित प्रतिक्रिया करती तो उत्पाद भी मिले लवण आ जल तो ये थी विभिन्न प्रकार रासायनिक प्रतिक्रिया अम्ल और क्षार मध्य अम्ल और क्षार विभिन्न उत्पादन मध्य रासायनिक प्रतिक्रिया आउ गए अच्छे जे अम्ल जितेबाला जल से द्रवीभूत हुए से एच प्लस आयन देखाए और जो क्षार जल से द्रवीभूत होता है से ओएच माइनस आयन देखाए तेणु से पॉइंट हिसाब से रासायनिक धर्म में नहीं पार देख अच्छी अम्ल जलरे द्रवीभूत हुई एच प्लस आयन दे थाए क्षार जलरे द्रवीभूत हुई ओएच माइनस आयन दे थाए तेनाली अम्ल कोटा क्षार कोटा जापर जदि जल द्रवीभूत कराइबा जी एच प्लस आयन दब सी हे अम्ल जी ओएच माइनस आयन दौर सी हे क्षार जोटा कि अम्ल क्षार रासायनिक धर्म अंतर्गत तो ये आज क्लास अम्ल क्षार मध्य रासायनिक धर्म एवं तार पार्थक्य तार प्रकृति विषय में जदि ये भिडियोटी भल लगे तो अधिक मात्रा सेयार करूँ सब पाने पहुँचा धन्यवाद।